30 members have joined. We can start it now. Yes, okay. Hello everyone, and welcome for today's session. Our today's webinar is on financial management, and the topic of the webinar is to create wealth and achieve financial freedom. So as we all know that finance is an integral part of our day-to-day life, and with such an unpredictability in market, one need to be little vigilant about our expenses and finance management. And the main objective of conducting this webinar is to make our RCF employee aware about the financial aspect of day-to-day life. So without further ado, I request Mr. Shah that we start the session. But before starting the webinar, let me give the brief introduction of our today's presenter. Mr. Shah is a commerce graduate and also done post-graduation in advertising and public relations. He is into this finance profession since 1984 and dealing with more than 2,500 investors, and also likes to inspire investors to achieve their financial goals. Mr. Shah is an 18 times member of prestigious global MDRT organization, and his clientele list includes professional, salaried, businessmen, and even a farmers or the working class. So with this, I request Shah sir that we start the session. If anybody is having any queries, they can write it in a chat box during the session. And at the end, we have a Q&A sessions where you all can raise your queries. Over to you, sir. Yeah, thank you so much for inviting me on this stage. And this is the second time I'm meeting you all. I'm not sure last time few of your members who are there today attending this, maybe last time also, but in case they are first time attending with me, then let us make this presentation or the interaction in a very comfortable manner. I would like to listen to all of you who have some queries in their mind. And also wanted to ask you whether English is okay or Hindi is required or Marathi is required, so that while giving the question answer, I can use that language, as well as now also I can use that language. I think Hindi or English is okay for you, no? You can use both the language, sir. Okay, Arati. Okay, let me start it today in this fashion. When we are talking about a young group, and the age profile given to me is between 35 and 40. So it is very, very important age. And at this age, mostly many of us are married, having children, having some sort of liabilities like housing loan, car loan, or any sort of loans, then having good amount of salary, healthy, but at the same time confused. Many times, many may not be confused. Many members, when the subject of finance comes, and because of the lot of information that we receive from social media, Google, and many search engines, this money control, value research, and all these people are. So your voice is cracking. Is it? Okay. Yeah. Can you hear me now properly? Yes, sir. Okay. So I was telling you, at this age profile, means most of the people are married, having children, having some housing loan or car loan or some sort of loans, and getting good amount of salary. They're in their health status healthy, and they're trying to find out the exact financial goals based on the other person that he is his idol. Matlab, sab log aap ek dusre ke saath baat karte karte certain cheeze achieve karne ki koshish kar rahe hain. To aisa ye age profile rehta hai. ये एज प्रोफाइल में थोड़ा थोड़ा कंफ्यूज कंडीशन भी होता है, बिकॉज कोई फाइनेंशियल एडवाइजर, कोई फाइनेंशियल कंसल्टेंट, कोई सामने वाला, कोई फ्रेंड, कोई कंपनी में से कोई
लोग मिलते रहते हैं, बातें करते रहते हैं, एंड एवरी टाइम इफ वी डू नॉट हैव द प्राइमरी नॉलेज देन वी गेट कंफ्यूज कि वॉट एग्जैक्टली वी शुड डू. इफ वी आस्क द क्वेश्चन आवरसेल्व्स कि व्हाई वी आर थिंकिंग दिस वे, वॉट एग्जैक्टली वी हैव टू डू, बिकॉज वी आर गेटिंग रेगुलर सैलरी. सो गेट द सैलरी, एंजॉय, सर्वाइवल इज इजीली पॉसिबल आउट ऑफ दैट, एंड नथिंग टू वरी. नो, that is not the case. We have certain phases of life, and every phase will require additional funds or funds in a lump sum manner. And just to explain you that, I will take you to small presentation which we will finish in 10-15 minutes or say 20 minutes, and then afterwards I will speak to you again and give you. And that basis we will go ahead. The only idea is you will understand most of the important things: how to invest, where to invest, when to invest, and so that you will get the desired results. And desired results means it is not only accumulation of money, but also the accumulation of funds in such a way that you will always have a financial freedom. Financial freedom means money available when you really need it. This is the simple definition of financial freedom. And it starts from now, it ends at our end, when our life ends. Till that time, suppose money, you have enough money for your use, then you have a financial freedom. And when you have a financial freedom, then everybody around you will speak to you in a very sweet language. They will care for you, they will give you support and everything, because money is an important matter and they know that you have money, so you will be automatically taken care of. So Aarti, should I start sharing? Yes sir, you can. Yeah. Can you see the screen, please? We are unable to see, sir. Is it? Yeah, it is. It is visible now. It is visible now. Okay. In this presentation, there are certain slides which you may be aware of here only, but let us see all these slides carefully and try to understand in a different perspective. This is ideas on achieving. Ideas on achieving financial freedom. Here, what I am trying to give you one message is from our childhood. These are the phases. See, I am trying to write here in first line. Retirement marks the end of working for someone else and the beginning of living for yourself. This presentation, although is not for retirement planning, this is an important financial goal in our life. So I have just written one idea and I'm starting it now. These are our phases of life. You can see the picture. I hope everybody is able to see the pictures. And here it starts from childhood and education. Then it is a career opportunities. Then responsible life, managing family. And then last is retirement solution, cheerful life. Here is a small film I wanted to show you. Thank you.
here a small bird is trying, means the bird is trying to start his family, and before that he's building his nest. And see how planning is required. He's going somewhere, he's bringing grass, he's bringing something, he's trying to build his house. The main idea of showing you that was even the bird is trying to start some planning for building a house, to start a family and all that. Now, here I'm showing you one slide, the levels of financial freedom. See, level one is solvency. Here, jitna apne ko debt hai, debt matlab loans hai, और अपने को लिविंग एक्सपेंसेस जितने हैं उतना ही अगर इनकम है तो खाली अपना पहला लेवल पूरा होता है. मतलब बहुत लोगों का ऐसा हो सकता है, आप याद करो तो आपके भी कभी मतलब लाइफ में ऐसा आया होगा कि जितना लोगों का पैसा देना है और अपने घर के लिए खर्चे कितने चाहिए होता है उतना कैसा भी इनकम मिलता है. सेकेंड लेवल इज स्टेबिलिटी. स्टेबिलिटी का मतलब है कि लिविंग एक्सपेंसेस इज इक्वल टू इनकम एंड इमरजेंसी फंड. मतलब अभी पहला लेवल जो है इसमें इमरजेंसी फंड नहीं है, उस टाइम में प्रॉब्लम हो सकता है. तो जैसा अपना अपग्रेडेशन होता है वैसा एक एक लेवल हम लोग प्रोग्रेस करना चालू कर देते हैं. इसका मतलब है कि लिविंग एक्सपेंसेस इज इक्वल टू इनकम प्लस इमरजेंसी फंड. देन लेवल थ्री इज डेट फ्रीडम. मतलब ये लेवल में हम पहुंच जाते हैं जहां पे अपना डेट निकल जाता है पूरा, मतलब हमारा कोई लोन नहीं है एंड हम लोग थोड़ा थोड़ा जो सेविंग हो रहा है वो इन्वेस्ट करना चालू कर देते हैं, जो सरप्लस फंड्स है वो इन्वेस्ट करना चालू कर देते हैं. दी फोर्थ लेवल इज सिक्योरिटी. यहां पे क्या होता है कि इन्वेस्टमेंट कैश इज इक्वल टू सर्वाइवल एक्सपेंस. मतलब यहां पे सिक्योरिटी इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, राइट. देन इंडिपेंडेंस. दिस इंडिपेंडेंस मीन्स इन्वेस्टमेंट कैश इज इक्वल टू लिविंग कॉस्ट. And abundance means this is a sixth level. Investment cash is equal to anything you want. Now we don't know. Means everyone must be thinking in a different manner. Some people will say that अपना घर चलता है तो बस हो गया, ज्यादा कमा के करना क्या है. कुछ लोग बोलते होंगे कि नहीं नहीं अपने को लोन नहीं आना, बस हो गया, अपना जितना आता है उतना कंफर्टेबली चल रहा है. कुछ लोग सोचेंगे कि नहीं थोड़ा सा इमरजेंसी के लिए पैसा रहेगा तो बेटर आइडिया है. तो ऐसे अलग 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 तरीके से लोग सोचते हैं और ये सारे लेवल्स पूरे करने का कोशिश करते हैं. अभी इंपॉर्टेंस ऑफ फाइनेंशियल प्लानिंग, ये क्यों इंपॉर्टेंट है. एक तो इससे फैमिली सिक्योरिटी मिलता है. प्रोवाइडिंग फॉर योर फैमिली फाइनेंशियल सिक्योरिटी इज एन इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ द फाइनेंशियल प्लानिंग प्रोसेस. एडेक्वेट लाइफ एंड हेल्थ कवर इज द फाउंडेशन ऑफ पोर्टफोलियो एंड प्रोवाइड पीस ऑफ माइंड फॉर यू एंड योर लव्ड वंस. मतलब जब तक कि आप फाइनेंशियल प्लानिंग नहीं करोगे तब आपके ध्यान में यह नहीं आएगा कि ये कैसे मैं हासिल कर सकता हूं फाइनेंशियल फैमिली सिक्योरिटी. ये और जैसे कि प्लानिंग का मतलब क्या है कि अभी कहीं पे भी हमको जाना भी है. सपोज हम किसी बस स्टैंड पे चले गए तो अगर कोई चार बसेस खड़ी है और चारों को भी अगर समझो बोर्ड नहीं लगाया कि कहां जा रहे हैं तो हमको स्पेसिफिक जगह पे जाना है तो हम कोई भी चार में से एक बस में नहीं बैठ सकते. हम इंक्वायरी करेंगे कि इसमें से कौन सा बस मेरी जगह पे जा रहा है. तो जब तक कि बोर्ड नहीं लगे, जब तक कि कोई बताए नहीं, तब तक हम बैठ नहीं सकते. इसका क्लियर मीनिंग क्या है कि अपने को फाइनेंशियल प्लान पहले करना पड़ेगा और प्लान में से ये फैमिली सिक्योरिटी मिलेगा. इन्वेस्टमेंट का मतलब फाइनेंशियल प्लानिंग हेल्प्स टू आइडेंटिफाई द सूटेबल फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स. मतलब ये सारा फाइनेंशियल प्लानिंग का प्रोसेस है. बाद में स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, हर एक आदमी को लगता है कि मैं दूसरे से कम क्यों,
मैं भी अच्छे कपड़े पहनूंगा, मैं भी अच्छे घर में रहूंगा, मैं भी गाड़ी वगैरह सब मेरे को चाहिए, कि मेरा जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो एक्चुअली चाहिए होता है। मैं आपको एक एग्जांपल बताना चाहता हूँ। हम लोग चार दोस्त थे, चार दोस्तों में से एक दोस्त का अचानक बहुत अच्छा उसको कोई चांस मिला एंड उसका प्रमोशन अचानक एकदम 3-4 लेवल ऊपर की लेवल पे हो गया। एंड हम लोग चारों लोग थे, हमारे बचपन के दिन में से बता रहा हूं, मतलब जब हमने हमारा करियर चालू किया था उस टाइम में सडनली उसके बॉस ने उसको बुलाया और उसके बॉस ने उसको बोला कि अभी ये ट्रेन से आना, बस से आना, ये सब तुमको बंद करना पड़ेगा, आपको टाई पहनना पड़ेगा, आपको शूज ये ब्रांडेड पहनने पड़ेंगे, ये थोड़ा सा प्रोटोकॉल्स है, आपको संभालना पड़ेगा। इसका मतलब क्या है कि खाने का वही है, घर में जाने के बाद वही करना है जो हम लोग सब मिलके करते हैं, तो फिर ये स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग क्या है? तो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंपॉर्टेंट भी होता है और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग मतलब अपने आप को भी लगता है कि मैं थोड़ा सा अपग्रेड हो रहा हूं। बाद में फाइनेंशियल अंडरस्टैंडिंग, बेटर फाइनेंशियल अंडरस्टैंडिंग कैन बी अचीव्ड व्हेन मेजरेबल फाइनेंशियल गोल्स आर सेट। अभी मेजरेबल फाइनेंशियल गोल्स मतलब क्या कि जिंदगी में अपने जो जो फेजेस है वो फेजेस लाइक चिल्ड्रेन एजुकेशन, बाद में कोई बड़ा घर लेना है या तो कोई प्रॉपर्टी लेनी है या तो अपना रिटायरमेंट का प्रोविजन करना है, तो इसके लिए अलग अलग फाइनेंशियल गोल्स अपने को सेट करना जरूरी है। और ये सेट करने के लिए जो नॉलेज चाहिए वो नॉलेज अपने को यहाँ मिलता है। देन इम्पोर्टेंस ऑफ फाइनेंशियल प्लानिंग में एसेट्स भी आता है। ए नाइस कुशन इन द फॉर्म ऑफ एसेट्स इज डिजायरेबल बट मेनी एसेट्स कम विथ लाइबिलिटीज अटैच और रिस्क अटैच, सो इट बिकम्स इंपॉर्टेंट टू डिटरमाइन द रियल वैल्यू ऑफ एन एसेट। The knowledge of setting or cancelling of liabilities comes with the understanding of your finances. The overall process helps build assets that don't become a burden in future. So assets creation ek bahut important ek strategy hai when you are making a financial planning. And last one is savings. It used to be called saving for a rainy day. अभी अपने को पता नहीं कि कभी अपने पास कितने पैसे इमरजेंसी में होते हैं और अपने ऊपर क्या आ जाता है। अभी आप लोगों ने आजू बाजू के फ्रेंड लोगों के साथ वगैरह देखा होगा, उनका इतना सारा बैंक में सेविंग होगा या कुछ भी होगा, लेकिन उनके घर पे कोई कोरोना का तकलीफ हुआ होगा या तो कुछ भी, सडनली तीन मेंबर अचानक घर से लगा होगा कि कोरोना सबको हो गया, तीनों को एडमिट करना पड़ा होगा, तो पैसे खत्म हो गए। शुरू शुरू के जमाने में तो 3.5 लाख, 4 लाख, 5 लाख, 6 लाख हॉस्पिटल जैसे वैसे बिल्स आते थे, तो सडनली पैसे लगेंगे। तो इसका मतलब है कि अपने को पता नहीं है ये नेचर आगे जाके अपने को क्या देने वाला है, या ब्लेसिंग्स देने वाला है, डिसगाइज देने वाला है, क्या देने वाला है, ये अपने को पता नहीं है। सो इट इज ऑलवेज गुड टू हैव अ सेविंग्स फॉर अ रेनी डे, दिस इज फॉर इमरजेंसी और सडन फाइनेंशियल चेंजेस कैन still throw you out of track. So it is good to have some investment with high liquidity. This investment can be utilized in times of emergency or for unplanned expenses. मैं अभी आपको एक-एक slide बता रहा हूँ, लेकिन इसमें से भी कोई भी doubt हो तो please पूछिएगा बाद में, I will explain you in a better manner. अभी ये थोड़ा carefully पढ़िए, बहुत important slide ये। It is never too early to begin a planning for your retirement. Retirement अपने को बहुत period है अभी भी, लेकिन ये period में आप अगर ये देखोगे कि cost of delay क्या है, cost मतलब हमने proper age में अगर किया, presume करो कि 58 age में आपका retirement age है और आप 28 साल के हो, तो 28 साल से 58 साल तक 30 इयर्स हो गए। वो 30 इयर्स में अगर 10,000 रुपए महीना हमने सेविंग करना शुरू किया और समझ लो कि 10% अपने को ग्रोथ मिलेगा, तो उसका पैसा कितना होता है देख लो, इट बिकम्स 2,26,00,000। बट यही प्लानिंग अगर हम 5 साल डिले करेंगे और हम 33 एज में शुरू करेंगे तो 5 साल कम हो गया, तो सडनली 2,26,00,000 से
हम लोग पहुंच जाते हैं 1,32,000 पे, नहीं 1,32,00,000 पे. सो इसका मतलब ऑलमोस्ट आधे हो गए हम लोग जस्ट फॉर 5 साल के लिए. बाद में और 5 साल अगर डिले किया तो हम खाली 75,00,000 जमा कर पाएंगे, और ये और डिले हो गया तो ये 43, तो वैल्यू एट द एज ऑफ मतलब 15 साल के बाद 41,00,000 रुपया मिलेगा. सो ये एग्जाम्पल आपको दिखाता है कि आप अगर डिले करोगे तो अपने को कितनी बड़ी कॉस्ट चुकानी पड़ेगी. सो जल्दी जितना पॉसिबल है उतना सेविंग जल्दी चालू करो. बहुत सारे मेरे फ्रेंड्स थे, बहुत सारे मेरे क्लाइंट्स थे, उनको जब भी हम सजेस्ट करते थे कि अभी आप ये लॉन्ग टर्म प्लानिंग चालू करो, आपके रिटायरमेंट के लिए चालू करो वगैरह, तो सबका कुछ ना कुछ पहले बहाना आता था, नहीं पहले थोड़ी सी गाड़ी लेंगे, या तो पहले थोड़े से ये करेंगे वो करेंगे. दुनिया भर के बहाने अपने माइंड में तब आते हैं क्योंकि इसका इंपॉर्टेंस आपके ध्यान में नहीं आता है. और ये जब विजुअलाइज करेंगे, सामने देखेंगे, तब अपने को लगेगा कि हाँ यार ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो टाइम पे सोचना बहुत जरूरी है. तो इसके लिए मैंने पर्टिकुलरली ये आपको कॉस्ट ऑफ डिले का एक एग्जाम्पल आपको दिखा रहा हूं मैं. बाद में इन्वेस्टमेंट के एवेन्यूज कौन से होते हैं, एक तो ट्रेडिशनल कैटेगरीज में आते हैं, वो तो आपको सबको पता है, पीपीएफ से लेके पोस्टल सेविंग से लेके एफडी से लेके कॉर्पोरेट डिपॉजिट से लेके डिबेंचर्स है वगैरह वगैरह. तो, मतलब एक इजी लैंग्वेज में बताने का है तो जिसमें फिक्स्ड इनकम बोला गया है वो ट्रेडिशनल हो गया. और जो मार्केट लिंक्ड है कि जो इक्विटी शेयर्स है, म्यूचुअल फंड्स है, पीएमएस है, ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड्स है, ये सारा मार्केट लिंक में आ गया. तो मार्केट लिंक में क्या होता है कि उसमें गारंटी नहीं होती है कि आपका पैसा कितना बढ़ेगा, या आपने 100 रुपए डाला है तो उसका 50 भी हो सकता है कभी. तो ये बट ये सपोज ये आप इसमें से प्रॉपर एवेन्यू इस तरह से चूज करेंगे कि मेरे को सूट क्या होता है, मेरा लॉन्ग टर्म गोल है क्या शॉर्ट टर्म गोल है, तो हमको इजी पड़ेगा. तो आगे के स्लाइड में आपको बराबर मैं समझा दूंगा इसमें रिस्क क्या है. ट्रेडिशनल एवेन्यूज में अपने को लगता है यहां तो फिक्स रेट मिलने वाला है, अपने को क्या प्रॉब्लम है. लेकिन इसमें प्रॉब्लम्स क्या रहते हैं, अभी आप एक एग्जांपल ले लो, कोई रिटायरमेंट वाला आदमी मेरे पास आ जाए और वो मेरे को बोले कि मेरे पास 50,00,000 रुपया है मुझे इन्वेस्टमेंट करने का, लेकिन मेरे को रिस्क नहीं लेना है, और आप मेरे को अभी का रेट में क्या देते बोलो. मैंने बोला 6% मिलेगा, तो 6% में 50,00,000 का करीबन 3,00,000 रुपया साल का हुआ, तो 25,000 रुपया उसका महीने का हुआ. तो उन्होंने बोला कि ठीक है मेरा इसमें हो जाएगा, आप मेरे को ये दे दो. और मैंने उनको देने से पहले पूछा कि इमरजेंसी में कुछ लगेगा तो अलग से पैसा है क्या, तो उन्होंने बोला हाँ 5-10,00,000 रुपया मैंने अलग से रखा हुआ है. तो आप इमेजिन करो आज उसका 25,000 में घर चलेगा, महीने का 25,000 रुपया खर्चा, लेकिन अगले महीने में मतलब अगले साल में चलेगा क्या, ये थोड़ा तो महंगा ही होएगा ना, तो खर्चे तो वही होंगे, तो या तो खर्चे बढ़ेंगे, तो अपना 25,000 में होगा कैसे. तो एवरी टाइम वो जो आदमी है उसको और कोई इनकम कमाने का कोशिश करना पड़ेगा, या तो उसके खर्चे के ऊपर उसको कंट्रोल करना पड़ेगा. सपोज वो बेचारा महीने में एक बार पिक्चर देखने जाता है तो उसको मना करना पड़ेगा, बोलेगा वो खुद सोचेगा नहीं मेरे को पिक्चर नहीं देखना है, या तो कुछ भी बहाने बनाएंगे, नहीं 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 पिक्चर में मेरे को कंटाल आता है, मेरे को नींद आता है, कुछ भी बोलेंगे. लेकिन एक्चुअल रीजन ये होता है उनको पैसा खर्च करने के लिए इतना पैसा अवेलेबल नहीं है. तो दैट इज कॉल्ड इंटरेस्ट रेट रिस्क. ऐसा भी हो सकता है कि उसको हमने इन्वेस्टमेंट दिया है 5 साल का, तो उसको 5 साल उसको मिलने वाला है, लेकिन 6वें साल में अपनी इंडिया की पोजिशन ऐसी है कि इंटरेस्ट रेट तो नीचे जा रहे हैं, तो 5 साल के बाद जो पैसा मैच्योरिटी होएगा वो किस रेट से आप इन्वेस्ट करोगे. तो अभी तभी तो 5-6% नहीं होगा, तभी तो 4% होगा, 3% होगा, तो जितना मिलता है उसका आधा ही मिलेगा. तो हम इसके लिए क्या करेंगे. तो इसके लिए ये सोचना बहुत जरूरी है कि रिस्क क्या क्या है वो देखेंगे, और रिस्क मिटिगेट करने के लिए कुछ रास्ते है क्या. बाद में उसमें दूसरा रिस्क आता है क्रेडिट रिस्क. क्रेडिट रिस्क का मतलब क्या होता है कि हमने जिसको पैसा दिया हुआ है, सपोज कोई कंपनी में हमने पैसा डाला है,
और उन्होंने बोला है कि हम आपको महीने का ही इतना रेट से दे देंगे, 4 साल 3 साल, और हमने पैसा दे दिया उनको। लेकिन अचानक पेपर में आ गया कि उस कंपनी का दिवाला हो गया और वो कंपनी के पास पैसे देने के लिए पैसे ही नहीं है, तो हम तो अटक गए ना। तो ये बहुत बड़ी क्रेडिट रिस्क है, और ये जो रिस्क है मतलब लिक्विडिटी रिस्क या क्रेडिट रिस्क, ये रिस्क बहुत बड़े हैं। तो इसके लिए ऐसे कंपनी में पैसे इन्वेस्ट करते समय आपको 10 बार 100 बार सोचना पड़ेगा, ये कंपनी अच्छी है ना, इससे पैसा वापस मिलेगा ना मेरे को। तो इसके लिए ये रिस्क इंपॉर्टेंट है। बाद में कहीं कहीं हमने पैसा लगाया वो 6 साल के बाद मिलने वाला है, लेकिन किसी को 4 साल के बाद पैसे का जरूरी है, तो लिक्विडिटी नहीं है, या तो लिक्विडिटी नहीं है, या तो लिक्विडिटी कुछ पैसा दे के होता है, मतलब 2% लोड 3% लोड 4% लोड, तो ये लोड देने के बाद अपना नुकसान होता है, फिर क्या करेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट और एक रिस्क है, अगर अपना प्रोफाइल थोड़ा बड़ा है तो अपने को टैक्स का भी लफड़ा हो सकता है, टीडीएस काटा, या तो टैक्स में ऐड होता है, ये इनकम टैक्सेबल होता है, वगैरह वगैरह। अगर हम मार्केट लिंक की बात करें तो उसमें एक आता है वोलेटिलिटी रिस्क, मतलब मार्केट ऊपर नीचे होते रहता है। अगर मार्केट ऊपर नीचे रहेगा तो कभी अपने को 100 रुपए का 90 रुपए भी दिखाई देगा, कभी 100 रुपए का 110 भी दिखाई देगा, या इस तरह से मार्केट चलता है। लेकिन अपने को सोचना यह है कि हम जिस मार्केट में पैसा डाल रहे हैं यहां से मार्केट ऊपर जाने की उम्मीद है कि नहीं है, और ये आपको कौन बताएगा, ये या तो आपको कोई आपका जो भला चाहता है वही बताएगा, उसको अगर नॉलेज है तो और अच्छी बात है, और उसमें कोई कंसल्टेंट आपका फ्रेंड है आपके भले की बात करता है तो वो एक बता सकेगा, या तो अपना खुद का स्टडी बताएगा आपको, या तो ये सब अपने को अपने घर में ऐसे लोग तैयार करने पड़ेंगे, और अपने को भी थोड़ा थोड़ा नॉलेज लेना पड़ेगा। बाद में लिक्विडिटी रिस्क टू सम एक्सटेंट, कभी कभी क्या होता है कि आपने 10 लाख रुपए इन्वेस्ट किया और अपने को एक साल के बाद चाहिए, और आपने सोचा कि ये 12 लाख तो मिल जाएगा मेरे को, लेकिन पैसा निकालते समय अगर वो मार्केट नीचे आया तो वो 10 लाख 8 लाख भी मिलेगा, तो ये लिक्विडिटी रिस्क हो गया। तो ये इंपॉर्टेंट है देखना। अभी मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूं, आरती मेरी आवाज आ रही है? यस सर। ओके, नाउ हियर आई हैव मेड अ ग्राफ कि जिसमें आपको आपने अगर पैसा मार्केट लिंक में लगा दिया, या गोल्ड में लगा दिया, या पीपीएफ मतलब ट्रेडिशनल प्लान में लगा दिया, तो 1990 साल से आज तक हमने इंटरेस्ट कितना मिला ये कैलकुलेट किया। तो आप देख लो, जहां पे पीपीएफ जो कि बहुत सिक्योरिटी के साथ हम इसमें इन्वेस्ट करते हैं, गारंटेड होता है, गवर्नमेंट का है, उन्होंने 90 साल में आपका इंटरेस्ट रेट पीपीएफ में 12% मिलता था, 12% से रिड्यूस होते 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 अभी 2020 में 7.90 तक आया हुआ है, अभी ये आगे जाके और कम होने की उम्मीद है। तो इस रेट से कैलकुलेट किया तो एवरेज रेट हुआ 9.57, मतलब हमने ऐसा डिसाइड कर लिया कि 1990 में इन्वेस्ट किया हुआ है और आज हम पैसा निकाल रहे हैं, तो मेरे को यील्ड कितना पड़ा, या तो मेरे को रिटर्न्स कितना पड़ा, तो दैट बिकेम 9.57। ओके, देन यू प्रिज्यूम आपने गोल्ड लिया था, गोल्ड में हर साल आप इन्वेस्ट करते हो गोल्ड में, गोल्ड में कभी कभी 3-4 साल पैसा मतलब रेट बढ़ता नहीं है, बढ़ेगा तो एकदम झूम से बढ़ता है, लेकिन कभी कभी माइनस भी होता है। ये हमने साल के हिसाब से अगर देखा तो यहां पे देख लो, ये 8.31 25% प्लस हो गया, -4% हो गया, 11% हो गया, ये करते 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 लास्ट में 2020 में एक ही साल में 65% उन्होंने ग्रोथ दे दिया, 65% भाव बढ़ गए। तो फिर भी वो कंसीडर करने के बावजूद आपने अगर 1990 से गोल्ड आप हर साल लेते हो तो आपको रेट कितना मिल गया देखो, 9.88, मतलब ऑलमोस्ट लाइक पीपीएफ। और ये अगर लास्ट ईयर में देखते थे 2019 में तो ये रेट आपको 7.5 ही दिखाई देता था, ये इतना लास्ट ईयर में बढ़ गया करके
ये रेट आपको इतना दे रहा है, दिख रहा है एवरेज में। एंड जो मार्केट लिंक की बात कर रहा हूं, वहां पे भी हमने समझो से आज तक, तो यहां पे मैं कोई फिगर पढ़ के दिखाता हूं। यहां 1996 में -20% हो गया, मतलब जिसने 1995 में इन्वेस्ट किया था वो तो घबरा ही गया होगा, क्योंकि उसका भी सब तो सामने सामने ही माइनस हो गया। नेक्स्ट ईयर में भी माइनस ही दिख रहा है, बट अगले साल में 18% बढ़ा, फिर अगले साल में -16 हुआ। तो इस चक्कर में जो आदमी आया उसका तो डेरिंग ही नहीं होगा कि मार्केट में पैसा लगाने का, क्योंकि यहाँ पे तो वो माइनस ही माइनस दिख रहा है। बट इरेस्पेक्टिव ऑफ दैट, 2000 में 63% एक ही साल में मिला, बाद में फिर माइनस माइनस फिर प्लस प्लस, 2004 में 72%, बाद में नेक्स्ट ईयर 13%, नेक्स्ट ईयर 42%, नेक्स्ट ईयर 46%। मतलब ये 2002 से लेके 3 से लेके 7 तक बहुत ही बढ़िया पीरियड रह गया 2008 तक। लेकिन उसके आगे 2008 जनवरी में जो हुआ था -52%। तो ऐसा इस तरह से आते आते हमने रिटर्न्स कैलकुलेट किए तो 13.88 ये CAGR हुआ। सो इसका मतलब है कि आप अगर एवरेज आउट करोगे तो मार्केट में पैसा अच्छा मिलता है, और जब भी आपने मार्केट में पैसा लगाया तो हम लोग बोलते हैं या तो सोचते हैं खुद के लिए कि मेरा इन्वेस्टमेंट शायद गलत हो गया, लेकिन आप अगर उसको होल्ड करो और पैसा इन्वेस्ट करने का कोशिश करो अगर है अवेलेबल पैसा तो, और आपका व्यू लॉन्ग टर्म है तो इसके लिए जो मार्केट लिंक प्रोडक्ट्स हैं वो लॉन्ग टर्म के लिए ही अच्छा है। जो 5 साल के अंदर का गोल है उसके लिए हो सके तो आप प्रोडक्ट में नहीं डालना पैसा, अनलेस किसी को लगता है कि नहीं मैं पर्सनल रिस्क पे डाल रहा हूं और मैं SIP रूट से डाल रहा हूं। तो SIP रूट से हो सकता है कॉस्ट एवरेज होगा और पैसा अच्छा मिल भी सकता है, ठीक है। तो विल मूव टू नेक्स्ट। अभी मैंने यहां क्या किया है, 41 साल का इंडेक्स का रिटर्न दिखाए, 41 साल का मतलब जब से इंडेक्स चालू हो गया तब से लेके आज तक। तो वहां पे आप देखोगे तो यहां पे 3.5% दिया है, यहां पे 35% दिया है, यहां पे 27 दिया है, यहां पे -3 दिया है, बाद में +16 +42 +59 बाद में -8.95 बाद में -22 बाद में 82। मतलब ये डेटा आपके प्रेजेंटेशन में आपके पास आने वाला है, ये डेटा भी मैंने कलेक्ट किया हुआ है, हो सके उतना मैंने केयर किया हुआ है कि डेटा एक्यूरेट हो, लेकिन अगर कुछ गलती भी हो गया एक लेने में फिगर लेने में तो आप मुझे बताइएगा और वो मैं फिर वेरीफाई करके आपको बता देता हूँ कि गलत है रॉन्ग है। बट ये 100% मैंने कोशिश किया है कि आपको एक्यूरेट डेटा मैं दे दूं। अभी फॉर एग्जाम्पल 1/4/2020 इस तारीख का एक साल का अगर रिटर्न देखो तो -27% है। ये जब कोविड का आगमन हो गया इंडिया में या वर्ल्ड में तभी का ये लेवल है, ये बहुत ही डरावना लेवल है। जिसने पहले साल पैसा इन्वेस्ट किया है उसके लिए तो बहुत ही डरावना। और आगे अच्छी बात यह है, आज हम जब बात करें आपके साथ तो करीबन 40% रिटर्न हो गया है। मतलब ये तो 1/10 का तारीख है, 5 तारीख में अभी ये 40% रिटर्न पहुंच गया है आज तक का। सो इसका मतलब है कि मार्केट में कभी कभी इंडेक्स नीचे जाती है तो रिटर्न्स मार खाते हैं, लेकिन रिकवरी भी उतना ही फास्ट होता है। और इसका एक मेन रीजन है कि ये इन्वेस्टिंग है, और जब हम ट्रेडिशनल प्लान में जाते हैं वहां पे हम लेंड करते हैं, लेंडिंग एंड इन्वेस्टिंग, इसमें का फर्क अगर आपको मालूम पड़े तो इन्वेस्टिंग का मतलब है कि हम लोग एक्चुअली कोई बिजनेस में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, मतलब इनडायरेक्टली, या म्यूचुअल फंड हो या यूलिप हो या कोई भी हो, वो लोग अपने बिहाफ्स में जाके मार्केट में शेयर्स परचेस करते हैं। तो इसके लिए उसको बोलते हैं कि हम उस बिजनेस में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, और इंडिया में हर बिजनेस चलता है मोस्टली, और इतनी पॉपुलेशन है कि अपना कंजम्पशन स्टोरी करीबन 65% है। तो इंडिया में कुछ बनाया माल
तो वो यहीं पे 65% बिकता है। एक्सपोर्ट की इतनी कुछ अपने को फिक्र नहीं है, हम कोशिश जरूर करते हैं लेकिन फिर भी हम उसके ऊपर डिपेंड नहीं है। अभी ये एक इंटरेस्टिंग आपको मैं दिखा रहा हूं, सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। मैंने इंडस्ट्री में से कुछ गिने चुने 45 फंड्स लिए हैं और ये फंड जो है इसमें 20 साल का एवरेज रिटर्न क्या आया है वो मैंने यहां लिखा हुआ है। तो आप देख लो इसमें मिनिमम क्या है, 9.47। अभी वी डोंट ब्लेम एनी ऑर्गेनाइजेशन बट फिर भी आप अगर तो इधर देखो, कोई निपॉन ग्रोथ फंड है उसमें 20% दिया हुआ है, SBI में मैग्नम ग्लोबल ऑलमोस्ट 20% है, बाद में फ्रैंकलिन प्राइमा 19.20 है। तो ऐसे बहुत सारे फंड्स है, एवरेज रिटर्न अगर देखा। अभी मैं एग्जांपल क्यों देना चाहता हूं कि कभी कभी आप बच्चों के लिए करते हो, वो 18 साल तक पैसा नहीं निकालते हो, तो ये 18 साल में ऐसा कि ऐसा भी कर दिया तो कैन यू इमेजिन हम 5-6% में बैंक में वगैरह रिकरिंग वगैरह करते हैं उसके बजाय ये अगर करो तो। ये तो एग्जाम्पल अपने सामने है। तो इसका पूरा इसका एवरेज भी निकालो तो इट बिकम्स 14.83। तो दिस इज अ वेरी गुड। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये टैक्स फ्री होता है, ऑलमोस्ट टैक्स फ्री होता है। अभी पिछले साल से उसमें टैक्स आ गया है लेकिन वी कैन ऑलवेज ट्राई टू मेक इट मोर टैक्स इफेक्टिव देन डेट इंस्ट्रूमेंट्स। अभी यहां पे मैंने एक मजेदार एक स्लाइड मैं बता रहा हूं, इन्वेस्टर नो वॉट यू कंट्रोल। मतलब एज अ इन्वेस्टर अपने को क्या कंट्रोल करना है मालूम है। एंड हम लोग कंट्रोल करने क्या करते क्या है, रिस्क पे कंट्रोल नहीं, कॉस्ट पे कंट्रोल नहीं, टाइम पे कंट्रोल नहीं, बिहेवियर पे कंट्रोल नहीं। ऐसा एक्चुअली होना चाहिए लेकिन हम करते क्या है, कंट्रोल रिटर्न्स। मेरे को रिटर्न्स कितना मिलेगा, अरे भाई मार्केट लिंक प्रोडक्ट है इसमें रिटर्न्स कोई बता ही नहीं सकता है, फिर भी हम उसके ऊपर ही ज्यादा फोकस करते हैं। हमको फोकस करना चाहिए रिस्क क्या है, कॉस्ट क्या पड़ रही है, टाइम कितना हम डालने वाले हैं, बिहेवियर अपना क्या होने वाला है। मतलब व्हाट वी रेयरली फोकस ऑन दी फोर फैक्टर्स कि जहां पे होना चाहिए फोकस, और हम लोग व्हाट वी ओनली फोकस ऑन रिटर्न्स। सो जो भी मार्केट में इन्वेस्ट करने वाला है उसको रिटर्न पे फोकस नहीं करना चाहिए बिकॉज रिटर्न्स अपने हाथ में नहीं होता है। अपने हाथ में क्या होता है, रिस्क है वो हम कितना लेने ले सकते हैं, कॉस्ट देख सकते हैं, टाइम अपन मैनेज कर सकते हैं, या तो अपनी बिहेवियर क्या मेंटेन करनी है वो देख सकते हैं। मैंने ये सारे एग्जांपल्स देते समय ये जानबूझ के डाला यहाँ पे स्लाइड। तो ये स्लाइड यहाँ डालने का रीजन क्या है कि अपने को एग्जैक्टली समझता है कि ये क्यों मिला, क्योंकि कुछ लोग पहले वाले जो इन्वेस्टर्स थे वो खाली पैसा डालते थे, वो रोज उठ के देखते नहीं थे मेरा कितना हुआ क्या हुआ। अरे 20 साल का तुम्हारा अगर गोल है तो जब आपका निगेटिव होगा तो दैट इज योर अपॉर्चुनिटी, क्योंकि आपको कम रेट में यूनिट्स मिल रहे हैं। वैल्यू मत देखो, वैल्यू देखते रहोगे तो आप आगे जाके इन्वेस्ट नहीं कर पाओगे क्योंकि आपको डर लगता रहेगा, क्योंकि इंडिया ने नहीं पूरा वर्ल्ड में निगेटिव रिटर्न्स देखने का आदत कोई भी इन्वेस्टर को नहीं है। लेकिन आप स्टडी करोगे तो आदमी वेल्थ क्रिएट करता है ओनली बिकॉज मेनी टाइम्स इन द ड्यूरिंग द टर्म मार्केट नीचे जाता है तभी वो पैसा ज्यादा कमाता है। अभी यहां पे मैं एग्जांपल एक दिया है, मैंने आजकल बॉम्बे में या इंडिया में टैक्स फ्री बॉन्ड्स मार्केट में अवेलेबल है, उसका लास्ट कॉलम देख लो आप, यील्ड का कॉलम है, उसमें रिटर्न्स क्या है, 4.45, 4.55, 4.25, 4.54। अभी तो ये रेट और कम हो गया है, ये एक महीने पहले की स्लाइड है, ये रिटर्न्स अभी 4% तक आ गए हैं। फिर भी मुझे बताया गया कि जहां ये मिलते हैं बॉन्ड वहां मुझे बताया गया कि वहां पे रोज 500 या 1000 करोड़ का टर्नओवर होता है, मतलब इतने लोग लेते हैं। ये क्यों लेते हैं, क्योंकि ये लॉन्ग टर्म है, गारंटेड है और टैक्स फ्री है।
तो ये अगर उन्होंने लिया तो इससे नीचे रेट नहीं जाएगा। ये कौन लेता है? जिसको बहुत टैक्स आता है, ज्यादा रेट से टैक्स आता है, वो लोग इसमें पैसा इन्वेस्ट करते हैं। और ये दिखाने का और एक रीजन ये है कि ये जब बॉन्ड बेचे गए थे 5-6 साल पहले, तभी ये हर एक बॉन्ड आपको 8.5 या 9% से बेचा गया था, और आज मार्केट में उसकी वैल्यू बढ़ गई है, इसका मतलब यील्ड कम हो गया है। अभी यहां पे एक आप बहुत सोच के देख लो, टेकिंग लॉन्ग टर्म कमिटमेंट्स, मोस्ट ऑफ द पीपल लॉन्ग टर्म कमिटमेंट लेने को मना करते हैं, क्योंकि मेनी ऑफ अस आर रिलक्टेंट टू टेक ऑन लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल कमिटमेंट विद अ फियर दैट माइट अफेक्ट देयर करंट स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। हम लोग जब भी कोई इन्वेस्टर से मीटिंग करते हैं, तब हमें लगता है कि इनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बहुत हाई है। जब हम उनके फाइनेंशियल्स देखते हैं, तब हमको लगता है कि कंफर्टेबल सैलरी भी है, लेकिन वहां पे हम जब उनको सजेशन देते हैं कि आप एक कमिटमेंट ले लो 5 साल का 10 साल का 15 साल का, क्योंकि आप यंग एज में हो और रेगुलरली इतना इन्वेस्ट करो, आपके अच्छे पैसे बढ़ जाएंगे, उनको दुनिया भर के एग्जांपल्स वगैरह देते हैं, लेकिन वो लोग क्या बोलते हैं कि उनका व्यू क्या रहता है कि कमिटमेंट ले लेंगे, लेकिन फिर हमको हमारा जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। अभी आप सोचो, ये अगर कॉम्प्रोमाइज करने की नौबत आ गई तो आगे जाके आप पैसा इन्वेस्ट नहीं कर पाओगे, क्योंकि एक मराठी में एक मैसेज आया था, वो मैसेज में लिखा था कि यंग जनरेशन, मतलब मैं किसी को ब्लेम नहीं कर रहा हूं आप लोगों को, लेकिन यंग जनरेशन, नया मोबाइल लॉन्च हुआ तो आप देखो ऑनलाइन जो जो सप्लाई करते हैं उनका आधा घंटे के लिए ओपन होता है, 15 मिनट के लिए ओपन होता है, एंड क्वांटिटी सोल्ड इज इन लैक्स। तो ये कौन लेता है? स्टडी करके देखो, आपको लगेगा मोस्टली 1 या 2 साल में आप लोग भी फोन चेंज करते रहते हैं। अच्छा फोन अगर लेना है, मोबाइल फोन, तो आप मेरे को बताओ, अच्छा फोन लेना है तो 30,000 के अंदर आता है क्या? नहीं आता है। फिर क्यों नहीं यूज करते हम लोग 5 साल तक? अपने को क्यों चाहिए लेटेस्ट? स्पीड है वो ठीक है, मैं समझ सकता हूं, लेकिन लेटेस्ट की क्या क्या रेट है? 1.5-1.5 लाख रुपए तक फोन मिलते हैं, और बहुत लोग लेते भी है, और उससे क्या होता है कि खाली फ्रेंड लोग बोलते हैं, हाँ यार उसके पास तो बहुत बड़ा महंगा फोन है, बस उसमें जो सेटिस्फेक्शन मिलता है वही सेटिस्फेक्शन। अरे लेकिन वो आपने इतना पैसा उसमें डाल दिया, आप 1-2 साल में वो भी चेंज करने वाले हो, तो फिर आपका मेन सोर्स, मतलब मेन जो पैसा है वो उसी में जा रहा है। तो फाइनेंशियल सिक्योरिटी रिमेन्ड एन इम्पॉर्टेंट कंसर्न, बट दिस बिकम्स एन ऑब्स्टेकल इन वेल्थ क्रिएशन। आई एम श्योर यू विल एग्री टू दिस फैक्ट। हम लोग पार्टियां मनाते हैं, कुछ भी हुआ अपने को छोटा मोटा, फ्रेंड लोगों का फोन आएगा, पार्टी कहां करते हैं? अरे भाई कोविड ने अपने को बहुत कुछ सिखाया है, घर का खाना, क्वालिटी खाना, सेविंग ऑन होटल एक्सपेंसेस वगैरह वगैरह। बहुत सारे फोन्स हमारे पास ऐसे आ रहे हैं कि सर इतना खर्चा नहीं हुआ ये महीने में, तो हम लोग इतना ज्यादा पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। जो लोगों के ऊपर अफेक्ट हुआ है, जिनका सैलरीज गए हैं, जॉब गए हैं, मैं उनकी नहीं बात कर रहा हूं, क्योंकि उनके लिए तो एक्चुअली बहुत डिफिकल्ट टाइम है, एंड वी विल ट्राई एंड हेल्प देम आउट वेर एवर वी गेट द अपॉर्चुनिटी एंड इफ इट इज अंडर आवर कंट्रोल। बट आई एम ट्राइंग टू टेल यू दैट अगर आप खुद को सवाल पूछते गए कि सचमुच मेरा पैसा वेस्ट जाता है क्या, तो आपको लगेगा कम से कम 10 आइटम्स या 10 चीजें ऐसी है तो उसमें आपका रेगुलर पैसा वेस्ट हो रहा है। सो इस तरह से जो पैसा, मैं तो एक क्लाइंट को इतना बोला कि तेरे लिए अभी एक पनिशमेंट है। क्या पनिशमेंट है? आप अगर ये पैसा, ये 3 या 4 चीजें हैं, इसमें कितना पैसा इन्वेस्ट करोगे उतना पैसा मेरे को पेनल्टी करके दे दोगे, मैं आपके पोर्टफोलियो में उतना ऐड करते जाऊंगा। तो उसने बोला हाँ हो गया, मैं देता हूं पैसा। आप बिलीव नहीं करोगे, वो साल भर में जितने SIPs मेरे को देता था उसका दुगना पैसा उसने मेरे को दिया। पैसे थे उसके पास।
उसने उठने दिए मेरे को क्योंकि वो उसने बेल्ट लगाया था। इसका मतलब है कि तुम SIP के लिए कितना पैसा दे रहे हो, आप उससे दुगना पैसा ऐसा खर्चा कर रहे हो। मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूं कि आप मजा मत करो, एंजॉय मत करो, सब करो, लेकिन आपको पूरा बैलेंस लाइफ जीने के लिए आपको सब देखना पड़ेगा। अभी हम लोग थोड़ा रिटायरमेंट प्लानिंग के भी बारे में पूछ लेते हैं। व्हाई रिटायरमेंट प्लानिंग? मैंने 3-4 स्लाइड पहले आपको बताया कि वो लेट करने के बाद क्या प्रॉब्लम होता है। अभी थोड़ा सा रीजन भी बताता हूँ। इन्फ्लेशन बढ़ती जाती है, राइजिंग मेडिकल कॉस्ट्स है, फॉलिंग इंटरेस्ट रेट्स है, पेंशन फंड की इंडिया में कोई सुविधा नहीं है, गवर्नमेंट पेंशन देगा वगैरह वगैरह। और मोर रीजन में देखने गए तो एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ रही है, अपन परमानेंटली तो काम नहीं कर सकते हैं। अपने को एक प्लानिंग ऐसा भी होता है 60 साल के बाद मेरे को इसको हेल्प करनी है, भगवान के लिए इतना पैसा चढ़ावा देना है, मेरे को ये करना है वो करना है, बहुत सारी काम की लिस्ट अधूरी होती है, वो करने के लिए भी पैसे चाहिए होते हैं। आवर फ्यूचर मे हैव मोर फाइनेंशियल ऑब्स्टेकल्स देन आवर पास्ट एंड प्रेजेंट। इट्स अ वेरी ट्रू सेंटेंस, आप देख लो, आवर फ्यूचर मे हैव मोर फाइनेंशियल ऑब्स्टेकल्स देन आवर पास्ट एंड प्रेजेंट। Relying on social security or pension is risky. Our retirement can contribute to our family. It is unfair to depend upon our family member. आपको आज लगेगा कि मेरा बेटा है, मैं उसको बहुत प्यार करता हूँ, वो मेरे को संभालेगा, ये करेगा वो करेगा। संभाले तो अच्छा ही है, लेकिन अगर समझो नहीं संभाले तो, so you have to have retirement planning as a first priority in your financial planning. रिटायरमेंट प्लानिंग कैन हेल्प यू विथ सेफ्टी ऑफ द कॉर्पस, लिक्विडिटी प्रोविजंस, मेंटेनिंग लाइफस्टाइल, फाइनेंशियल फ्रीडम, लीगसी एंड इस्टेट, टैक्स इफिशिएंसी वगैरह। अभी ये रियलिटी अगर समझनी है, बहुत सारे सर्वे आते हैं, हम लोग अपने करंट एक्सपेंसेस पे ज्यादा ध्यान देते हैं और फ्यूचर प्लान में कम देखते हैं। And it's a fact. You will appreciate this thing. The retirement planning is post-correlated to income, not showing that youngsters retirement then they have surplus money and can see without sacrificing current compulsions. मतलब youngsters के पास पैसा है, वो कर सकते हैं, लेकिन वो क्या बोलते हैं कि मैं अगर वो करने जाऊंगा तो मेरे को थोड़ा सा current expenses control करना पड़ेगा, फिर मेरे बच्चों के लिए ना नहीं बोल सकता हूँ, मैं मेरे wife को मैं ना नहीं बोल सकता हूँ, तो इतने खर्चे हैं मेरे, तो भले रिटायरमेंट हम आगे देखेंगे, ये थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। मैं बिल्कुल भी नहीं ये बोल रहा हूँ कि एक्सपेंसेस कम करो, मेरा इंटेंशन ऑफ टेलिंग यू इज ओनली दैट आपको जो वेस्टफुल एक्सपेंस लगता है वो कंट्रोल करो। एक ब्यूटीफुल कोट है, एक कोट मैं आपको बताना चाहता हूं। पीपल कांट डू एनीथिंग अबाउट ग्रोइंग ओल्ड बिकॉज It is one of the most natural things in the world. मतलब हम लोग बूढ़े होने वाले हैं, सबको पता है, तो इसके लिए ये रूटीन हो गया हमको, तो हम उसके बारे में ज्यादा सोचते नहीं है। लेकिन वन थिंग यू कैन कंट्रोल दो इज हाउ यू विल लीव योर लाइफ वंस यू आर ओल्ड इनफ टू रिटायर। तो ये तो बात सोचनी पड़ेगी ना अपने को, तो हम लोग रिटायरमेंट के बाद हम कैसे जिएंगे। तो उसके लिए देखो, आज आप कमाने की हिम्मत है, उस टाइम में कमाने की हिम्मत भी नहीं होगी, और कमाने की हिम्मत अगर नहीं है और उस टाइम में अगर आपको अपने टाइम पे अगर सोचा और बहुत सारा कॉर्पस अच्छी तरह से बना दिया है तो आपको कोई टेंशन नहीं है, लेकिन वो सोचने को अगर लेट करेंगे तो फिर तकलीफ हो सकती है। सो दिस इज अ प्रेजेंटेशन, थैंक यू सो मच। I would like to understand from you if you have any other important thing to ask me or check with me, so that I will be trying to explain you in detail so that it will be helpful for you. Arti, over to you, beta. Q&A session is started, so all are requested to kindly clarify your queries if anybody is having any doubt. Hello.
यस प्लीज सर, ये इमरजेंसी फंड कितना होना चाहिए? देखो, इमरजेंसी फंड का हर एक का अपना अपना तरीका होता है, लेकिन हम लोग बोलते समय बोलते कि एक 11 महीने की सैलरी इतना आप इमरजेंसी फंड रखो, कोई कोई 3 महीने का भी रखता है वगैरह वगैरह। लेकिन अभी ये जैसे कोरोना जैसे ये हो गए ना, तो वैसे कुछ भी हो, तो एटलीस्ट 11 महीने का रहना चाहिए। मैं बोलता हूँ कोरोना बिरोना कुछ नहीं होगा, लेकिन सपोज अपने हमने डिसाइड कर लिया कि अभी जॉब छोड़ देते हैं और मैं बिजनेस शुरू करना चाहता हूँ, और बिजनेस में समझो इमीडिएटली आपको पिकअप नहीं मिला, तो वो टाइम में अपने पास 11 महीने का अगर है तो 11 महीने में हम दोबारा सोच सकते हैं कि और कुछ करने का है क्या, ये मेरा घर तो चल रहा है, तो इसके लिए 11 महीने का सैलरी मेरे हिसाब से कंफर्टेबल होना चाहिए। तो अगर इसको मैं समराइज करूं, तो मैं अगर 5 या 6 महीने के साथ कंफर्टेबल हूं, तो उतना मैं एज इमरजेंसी फंड मेरा महीने का पगार मैं रख सकता हूं। हाँ, इसलिए मैंने बोला कि ये अपना खुद का कॉल है कि ज्यादा से ज्यादा इमरजेंसी आके क्या हो सकती है। अगर समझो आपने 3 महीने का भी रखा, लेकिन आपकी गांव में जमीन है, खेती बाड़ी है, या तो आपके बड़े भाई है, या तो पेरेंट्स है, या तो हमने कुछ तो एसेट बना के रखा है, किसी के घर में गोल्ड पड़ा हुआ है, मतलब अदर देन रूटीन वेयरिंग गोल्ड एंड ऑल, फिर उसको ज्यादा रखने का जरूर नहीं है, क्योंकि इमरजेंसी आएगा तो हम काम में ला सकते हैं। ओके, ठीक है सर, थैंक यू। थैंक यू सुमित। एनी अदर क्वेश्चन? आई थिंक वी हैव वन क्वेश्चन। नो, एनी फर्दर क्वेरी और एनी डाउट्स? सर, वन थिंग, वन एम्प्लॉय इज आस्किंग, सर प्लीज एक्सप्लेन इन्वेस्टमेंट इन एनपीएस। काम चालू आता माझी नको सर बोलते क्वेश्चन इज सर प्लीज एक्सप्लेन इन्वेस्टमेंट इन एनपीएस एंड अनदर क्वेश्चन इज व्हाट इज बेटर एनपीएस और एसआईपी। Okay, I will tell you. First, you need to check your choosing and your tax rebate for as an investment, long-term plan है, तो वहाँ investment करके अपने को एक pension का regular चालू हो जाएगा उसके लिए। But one thing you need to remember is NPS is a passive fund. Passive means उसके लिए जो fund managers वगैरह वगैरह जो है वो इतना एक्टिवली उसको इन्वॉल्व नहीं होते हैं, तो इसके लिए ऐसा पॉसिबिलिटी है कि अगर उसको ध्यान देते बगैर ही मार्केट ऊपर गया, इसके लिए ग्रोथ अच्छा आ गया। बट जैसे एक्टिव फंड मैनेजर्स कॉल ले सकते हैं, आज कोई अपॉर्चुनिटी करके वो शेयर्स ले लिए वगैरह वगैरह, वैसा डे टू डे बेसिस पे एक्टिवली एनपीएस ये नहीं मैनेज नहीं किया जाता है। बट एनपीएस इज अ गवर्नमेंट स्कीम and started with very good intention and वो retirement तक उसमें पैसा invest कर सकते हैं। उसमें दो type के account होते हैं, उसमें Tier 1 and Tier 2। तो Tier 1 में जो account है वो तो compulsory सबको खोलना पड़ता है, उसमें regular investment कर सकते हैं। Tier 2 में one time भी कर सकते हैं, और उसमें अपने को fund select करने की सुविधा होती है, मतलब aggressive fund में डालो पैसा, या balance fund में डालो, या डेट में डालो वगैरह वगैरह, उसमें सुविधा होती है। बट उसमें एक ही प्रॉब्लम है कि वो जब लिक्विडिटी हो जाएगी, मतलब जब मैच्योरिटी आ जाएगी, तब उसमें मेरे ख्याल से 60% तक पैसा हम टैक्स फ्री निकाल सकते हैं, लेकिन 40% का कंपलसरी पेंशन ही लेना पड़ेगा। तो अगर पेंशन ही लेना पड़ेगा, और अगर हमने कुछ अलग प्लान किया है कि यहाँ पे या पेंशन की मैंने व्यवस्था कर दी, तो फिर 40% का एडिशनल वो लेना पड़ेगा। मतलब अपने को उनके पास से लेने का जरूरी नहीं है, कंपल्शन नहीं है, वो लोग बोलते हैं कि बताओ पेंशन प्लान में पैसा डालना है, तो हम पेंशन प्लान उनको बताएंगे, वहां पे पैसा भेज देंगे आपके नाम से, लेकिन अपने को 40% लेना पड़ेगा, और 60% अपन निकाल के ले सकते हैं। सो एनपीएस इज अ गुड स्कीम बिकॉज उसमें 80CCD नाम का जो सेक्शन है, उसमें अपने को एडिशनल रिबेट मिलता है।
अदर देन एटीसी का जो 150 है वो छोड़ के इसमें भी मिलता है। तो जिनको हाई टैक्स ब्रैकेट का इनकम है उन्होंने ये फंड में पैसा लगाना बहुत इसेंशियल है। और अभी दूसरा सवाल जो आपका था, एसआईपी इज बेटर और एनपीएस इज बेटर, एक्चुअली दोनों का एक मतलब दोनों का ये एक ही है, अपीयरेंस एक ही है, दोनों मार्केट लिंक्ड है। लेकिन एसआईपी में आपको ये सुविधा है कि बीच में 5 साल के बाद अभी निकालना है तो हम निकाल सकते हैं, टैक्स वाला एसआईपी किया तो 3 साल के बाद भी निकाल सकते हैं। आप जब दोनों की कंपैरिजन कर रहे हो तब उसके साथ आपको ये भी देखना पड़ेगा कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। शायद 5 साल के बाद आपको पैसा लगे, शायद 8 साल के बाद लगे, तभी अपना 60 साल उम्र नहीं हुआ है, तो एसआईपी वाला जो टैक्स प्लान है तो लॉन्ग टर्म में करना ही है। अपना हाथ में कंट्रोल नहीं होता है, पैसा खर्चा करना बहुत होता है। इंटरेस्ट लगा दो वहां पे कंपल्सरी आपका सेविंग हो जाएगा और एंड तक रखना पड़ेगा, इसके लिए पैसा अच्छा हो जाएगा। मैं क्या बोलता हूँ कि जब आप सवाल पूछेंगे ना तो आप सबको म्यूट करो, मतलब एवरीबॉडी कैन लिसन। एंड अगर किसी को बात करना है तो इसको अलाउ करो कि म्यूट करे। Only one person can talk to me, so that be good for everyone else. Yes, yes. I think, we can move to the another question. There is, after investing in SIP for more than 10 years, and when the money is needed, the market is down by 50%. So what is the use of to do? I will tell you on this. When we think of making long-term investment and 10 साल का plan, 10 साल हो गए हैं और तभी market, आप जो बोल रहे हो एकदम perfect बोल रहे हो, उस time market हो सकता है, लेकिन regular basis अच्छे returns मिले हैं और अपने को लगता है कि आगे अगले साल में मेरे को पैसा लगने का chance है, तो risk plan होता है, मतलब small cap, mid cap या तो big cap, focus fund, ऐसे जो फंड्स है उसमें से थोड़े रिस्क फ्री या अलग प्लान में स्विच होके वहां हम बैठ सकते हैं। या तो रेगुलर अगर 18-20% कोई स्कीम ने एक बार दिया तो देन अपने को ऐसा लगना चाहिए कि ठीक है 18% मेरे को अच्छा है, मैं प्रॉफिट निकाल के मैं छोड़ दूसरी जगह पे रख लेता हूँ। रो टाइम में हम डेट फंड में वगैरह पैसा रख सकते हैं कि जहाँ पे आपको रेगुलर डेट का जो रिटर्न है 6-7% उतना तो पक्का मिलेगा और बाद में इधर भी मार्केट चढ़ेगा तो इधर भी मिलेगा। सो कैन यू हैव अ लिबर्टी टू बुक द प्रॉफिट और चेंज द ग्रोथ अमाउंट और द एंटायर अमाउंट इन अ सेफर फंड व्हेन योर गोल इज नियरिंग, मतलब 12 साल के बाद आपका गोल है तो वो टाइम में 10 साल के बाद मॉनिटर करो। और वो टाइम में कंसल्टेंट को पूछा आपसे कि क्या करूं, मेरे को 12 साल के बाद पैसा चाहिए, तो वो बता देगा कि भाई अभी शिफ्ट कर लो और सेफ फंड में जाओ, मार्केट नीचे भी आएगा तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। आई थिंक मिस्टर संजय कुमार सर वुड लाइक टू आस्क सम क्वेश्चन। या गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून। हेलो, एक्चुअली सर एक कंफ्यूजन ये है कि सर हम जैसे मेडिकल हमारे यहाँ पे कवर होता है लेकिन फिर भी हमें मेडिकल इंश्योरेंस के लिए जाना चाहिए क्या, और मेडिकल इंश्योरेंस के लिए जाना चाहिए तो क्या अमाउंट कैसे जाना चाहिए, मतलब एक जो काम नहीं कर रहा है उसके एवज में हमें कंपैरिजन में, क्योंकि हम कवर होते हैं यहां पे मेडिकल से। ओके, मैं आपको दो तीन चीजें बता रहा हूं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सबके लिए इंपॉर्टेंट है। पहले तो आपको ये देखना है आपके एचआर में कि आपका जो कवरेज है वो कितना रुपए का है, मतलब सपोज इट इज 5 लाख का है या 10 लाख का है, तो उसके टर्म्स कुछ एक्सक्लूजन है क्या या तो उसमें कोई कंडीशन है क्या, इसका स्टडी एवरी ईयर एवरी एम्प्लॉय करना जरूरी है।
या एचआर आपका 100% आपको मेल भेजता होगा वगैरह, लेकिन अपने दिमाग में ही होता है कि मेरा मेडिकल कवर कंपनी करता है। बट कोई भी चीज हो, अपने को खुद को मालूम होना बहुत जरूरी है, क्योंकि वो अपने खुद के लिए होती है। अभी समझो 5 लाख का कवर आपको है पूरा फैमिली को, तो इट इज लाइक अ फ्लोटिंग कवर। समझो उसमें कोई कंडीशन भी नहीं है, सारा का सारा आपको पैसा मिल सकता है। तो आपको रिस्क लेना है कि 5 लाख का कवर मेरे लिए सफिशिएंट है क्या। आज के जमाने में मैं बोलूं, आरसीएफ में काम करने वाले जो एम्प्लॉयज है उनको 5 लाख का कवर सफिशिएंट नहीं है। मैं आरसीएफ क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि यहाँ पे अच्छे सैलरीज है, तो यहाँ पे स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी अच्छा है लोगों का। 5 लाख का कवर में कुछ नहीं होता है, क्योंकि बीमार पड़ने के बाद भी अपनी एक इच्छा होती है कि हम अच्छे अस्पताल में जाएं, और गलती से अनफॉर्चुनेटली अगर घर के 2 लोग एक साथ बीमार हो गए तो, और ज्यादा खर्चा हुआ तो। सो आई सजेस्ट यू, आप एक प्लान टॉपअप करके तो कम से कम बाहर से ले लीजिए टॉपअप प्लान। तो टॉपअप okay. प्लान में ज्यादा पता नहीं है, यहाँ का बेसिक कवर कितना है देख लीजिए, और उसके ऊपर टॉपअप प्लान यूज कर लीजिए। आपका एज प्रिज्यूमिंग 35 to 40 के बीच में है, तो आपको 10 लाख के अंदर 20 लाख का प्लान मिलेगा फैमिली के लिए, 10,000 के अंदर। तो अगर 10,000 के अंदर आपको 20 लाख रुपए का प्लान मिलता है तो एडिशनल प्लान ले रखिए। और अगर अपने को ऐसा चांस है कि आरसीएफ छोड़ना पड़े तो, या तो गवर्नमेंट की कोई स्कीम आई और उन्होंने बोला कि जो छोड़ना चाहता है चले जाओ, हम आपको 1 करोड़ रुपए का पैकेज देते हैं, तो मैं बोलता हूँ कि बहुत सारे लोग तैयार हो जाएंगे, बोलेंगे 1 करोड़ मिलता है यार, लेके भागो इधर से, क्योंकि 1 करोड़ रुपए से हम बहुत कुछ चीज कर सकते हैं। बाद में अपन वर्किंग कैपेसिटी है अपना, तो हम और कुछ किधर जा सकते हैं। तो ऐसा अगर कोई गोल्डन हैंडशेक वगैरह सिचुएशन कभी आ जाए, तो आपको उस टाइम में मैं बोलता हूं ऐसा होना नहीं चाहिए। लेकिन अगर समझो किसी को बीपी डिटेक्ट हुआ, किधर डायबिटीज डिटेक्ट हुआ, तो अपने को दूसरी पॉलिसी अगर हम लेने जाओ तो वो टाइम में अपने को कवर नहीं मिलेगा, या तो कंडीशनल कवर मिलेगा, या तो 4 साल कवर नहीं करेंगे वो लोग, ये प्रॉब्लम हो सकता है। एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर बाहर की पॉलिसी हमने ये बोल के लिया कि 4 साल से मेरे को आरसीएफ का पॉलिसी है, तो मेरे को कंटिन्यूटी का ये मिलना चाहिए, मैं भी आपके पास आ रहा हूं तो वो कंटिन्यूटी का बेनिफिट मिलना चाहिए, तो इंश्योरेंस कंपनी कैन से दैट नो, ग्रुप इंश्योरेंस वालों को हम कंटिन्यूटी का बेनिफिट नहीं देते हैं। तो फिर अपने को नए से चालू हो गया तो फिर एग्जिस्टिंग डिसीज कुछ होगा तो 4 साल कवर नहीं मिलेगा, प्रीमियम ज्यादा आएगा, ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो यूजुअली हम लोग क्या बोलते हैं कि आपका उधर का पॉलिसी रहने दो, लेकिन एक छोटा सा पॉलिसी आप बाहर का भी ले लो, एक 5 लाख का पॉलिसी बेस कवर का और एक 20 लाख का टॉपअप। तो ये दोनों मिलके आपको अगर 15,000 रुपए के आसपास आता है, तो मैंने कहा 1,000-1,500 रुपए जाने में कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि रिस्क लेना भी बहुत डेंजरस बात है। तो आप वही हिसाब से प्लीज देख लीजिए। सर एक चीज और था, बोलिए। हेलो, जैसे अभी मुझे क्लेम सेटल करवाने हैं, तो मैं कंटिन्यू जो छोटी डिजीजेज आती हैं जिसमें हम आरसीएफ में रेगुलरली करवाते हैं, तो उसको हम कहाँ सेटल करवाएंगे? आरसीएफ के साथ ही सेटल करवाते रहेंगे, वो चलता रहेगा ऐसा? मतलब जब तक कि आपकी पॉलिसी आरसीएफ की है तो वो वहां पे ही रहेगा? नहीं, आरसीएफ प्लस वो, यदि मेरे पास में आरसीएफ प्लस वो पॉलिसी भी है जो मैंने बाहर से ली है, ओके, तो उस केस में मुझे छोटी डिजीज वगैरह जो रूटीन चलता है वो तो आरसीएफ में सेटल करते हैं, वो वहां पे कुछ नहीं रहेगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो मैं आपको बोलता हूँ, छोटे मोटे डिजीजेस के लिए अगर हॉस्पिटलाइजेशन होता है तो ही ये पॉलिसी कवर करती है। हॉस्पिटलाइजेशन 24 आवर का कंपल्सरी है, राइट? दूसरी बात ये, आपके पास दो पॉलिसी है, एक आरसीएफ का भी कवर है, वो भी कवर है, तो आपको कभी भी आरसीएफ से ही पैसा लेना बेटर है। उसका रीजन क्या है, आरसीएफ में कोई कंडीशन नहीं है, आपने क्लेम किया है तो अगले साल नहीं वगैरह वगैरह कुछ नहीं है, वो तो पैसा दे रहा है आपको। यहाँ पे दूसरी पॉलिसी जो है उसमें आपका क्रेडिट स्कोर बढ़ता जाएगा कि ये पॉलिसी ने 1 साल क्लेम नहीं किया, 2 साल क्लेम नहीं किया, 3 साल क्लेम नहीं किया, 4 साल क्लेम नहीं किया, तो आपका वहां का क्रेडिट और आई कैन से इन इजी वर्ड रेपुटेशन बढ़ते जाता है। तो जब वो रेपुटेशन बढ़ते जाता है तब आपको
बोनस के रूप से भी कुछ मिलेगा, बाद में क्लेम अगर कुछ हो गया तो वहां से फटाक से क्लेम भी पास हो जाएगा वगैरह वगैरह। ओके, लेकिन अगर अगर आपको बाहर के पॉलिसी से क्लेम लेना है तो भी ले सकते हैं, लेकिन आपके हिसाब से कंपनी से क्लेम लेना ऑलवेज बेटर है। यस सर, थैंक यू, थैंक यू वेरी मच सर। आई थिंक मिस्टर रोशन गनार हैविंग अ डाउट। मिस्टर रोशन, कैन यू प्लीज अनम्यूट योर माइक? हेलो, यस मैम। सर एक पूछना था कि अगर जैसे मेरे मम्मी डैड फादर रिटायर्ड है और वो गांव में रहते हैं, तो कुछ ऐसा मेडिकल प्लान या मेडिकल पॉलिसी मम्मी पापा के लिए और भाई के लिए वगैरह? सर आजकल लाइफ लॉन्ग पेंशन सॉरी मेडिकल प्लान मिलते हैं, लाइफ लॉन्ग मिलते हैं, एज का कोई बार नहीं है। आपको खाली प्रीमियम थोड़ा सा ज्यादा है एज के हिस्से, और उनको कोई एग्जिस्टिंग एलिमेंट वगैरह होगा तो ऐसे हो सकता है कि मेडिकल हो जाए उसकी, मतलब प्रोसीजर जो होता है वो, और मेडिकल उनको कवर मिल जाएगा। मतलब ब्लड प्रेशर वगैरह कुछ नहीं है तो उनको विदाउट दैट मिल जाएगा। एंड मैं तो बोलता हूँ कि प्रायोरिटी ऐसी होनी चाहिए कि अपने पेरेंट्स को पहले आप कवर कर लो। ओके, और सर कोई अच्छी पॉलिसी आपके नॉलेज में, कोई अच्छी कंपनी जो पॉलिसी देती है? सर बहुत अच्छे अच्छे कंपनीज है, मतलब मैं पहले नाम तो स्टार का बता दूंगा, लेकिन स्टार की सीनियर सिटीजन में उसमें कैपिंग वगैरह बहुत है। आप रेलीगियर का ट्राई कर लो, रेलीगियर में तो ऐसी पॉलिसी है कि जिसमें आपको रेलीगियर मतलब जो उसका नाम चेंज हो गया है, केयर हो गया है, तो उसमें तो ऐसी पॉलिसी कि समझो नंबर टू मतलब टाइप टू का डायबिटीज और ब्लड प्रेशर है तो उनको भी विदाउट मेडिकल प्लान मिल जाता है, विदाउट मेडिकल उसको प्लान का नाम है। ओके, तो प्लान का नाम है फ्रीडम, और उसमें एक ही है कि आपको 20% कोपे होगा। 20% कोपे, तो कोपे आपको मालूम होगा 20% अपने को पता पड़ता है, 80% कंपनी देगा। ओके ओके सर, ओके ओके, थैंक यू सर। हाँ जी, देयर इज मिस्टर सागर ठाकुर। मिस्टर सागर, मेरे पास LIC जीवन आनंद पॉलिसी है, 10 साल से आई एम पेइंग फॉर दैट, बट मुझे टर्म प्लान लेना है, तो वो मैं विड्रॉ करना बेटर है या एडिशनल टर्म प्लान ले लूं? सर हम कंसल्टेंट ये किसी प्लान को विड्रॉ करने का बात नहीं करते हैं, वो डिसीजन आपको लेना है। लेकिन मैं आपको एक सजेशन देता हूँ, आपके जो LIC एजेंट है उनसे आप ये पूछिए कि मेरे को अंदाजा से इसमें सरेंडर करने के बाद कितना पैसा मिल रहा है, दूसरी बात ये पूछो कि मैच्योरिटी के बाद मेरे को कितना पैसा मिलेगा, तीसरी बात ये पूछो कि ये पॉलिसी में मेरा कवर कैसा है। उसमें मेरे ख्याल से कवर ऐसा है, पॉलिसी मैच्योरिटी के बाद आपको सम एश्योर्ड कितना है वो बोनस के साथ मिलेगा, और 5 लाख का पॉलिसी है तो हम जब भी जिंदगी से जाएंगे तब अपने फैमिली को और एक 5 लाख मिलेगा। बस ये शायद जीवन आनंद का ये पॉलिसी है, लेकिन आजकल के जमाने में ऐसी पॉलिसीज कोई मोस्टली मतलब मैं क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूँ, लेकिन कोई लेते नहीं है क्योंकि उसमें कोई रिटर्न्स खास नहीं मिलते हैं। तो टर्म इंश्योरेंस लेना बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड टर्म इंश्योरेंस बहुत कम पैसे में मिलता है, आप बिलीव नहीं करोगे। एक आपका एज कितना है सागर जी? 34। हाँ, 34 में एक आप अगर किसी भी अच्छे होटल में जाके 4 चाय के कप का जितना वैल्यू है उतना वैल्यू में आपको 1 करोड़ का टर्म इंश्योरेंस मिलेगा। ओके सर, कौन सा टर्म इंश्योरेंस आप सजेस्ट कर सकते हैं सर फॉर वन ईयर? कंपनीज है, लेकिन मैं रिप्रेजेंट करता हूँ HDFC का, लेकिन आप किसी भी कंपनी का देख सकते हैं, सारा इन्फॉर्मेशन तो आपको मिल जाएगा। लेकिन HDFC का मतलब मैं प्रमोट मतलब मैं ऐसा नहीं बोलता हूँ कि मैं यहाँ पे हूँ करके मैं HDFC के बारे में बोलूँ, HDFC का मैं सिर्फ इसके बारे में बोल रहा हूँ क्योंकि मेरे को उसमें 100% मालूम है कि वो बहुत बढ़िया प्लान है। ओके सर, थैंक यू, थैंक यू वेरी मच। फोटे सर, आई थिंक वन ऑफ आवर DGM हैविंग अ वन क्यूरी, आई थिंक फोटे सर इज देयर?
he is having a query, is NPS tier 2 return amount is taxable while withdrawal? Up to 60% मेरे ख्याल से withdrawal नहीं है, मतलब taxable नहीं है, और बाकी 40% जो है वो taxable हो जाएगा अगर use करेंगे तो, लेकिन वो use करने का provision नहीं है, उसका तो pension ही लेना पड़ेगा, तो वो pension कहाँ से लेना है, वहाँ वो amount transfer हो जाएगी, तो जो 60% निकालोगे उसके ऊपर कोई tax नहीं आएगा। Ma'am, am I audible? Yes, sir. Yes, sir. You are audible. Sir, I have one question. Regarding this NPS only, the NPS having this tier 2 account, this tier 2 account that we, sorry, are you audible to me? Yes, yes. This tier 2. Yes, sir. This tier 2 account, my query is specific for the tier 2 account of NPS. So where we can invest at any moment of time and while withdrawing, while withdrawing, there is any taxabilities there. टायर टू के बारे में सर मैं 100% आपको इस मोमेंट में नहीं बताऊंगा। टायर वन के बारे में मेरे को पता है क्योंकि टायर टू में लमसम अमाउंट वहां इन्वेस्ट करने की सुविधा है, तो वो टैक्सेबिलिटी मैं चेक करके आपको बता दूंगा। ओके सर, सर आई वांट योर कांटेक्ट नंबर डिटेल सर। या ओके, मेरा कॉन्टेक्ट डिटेल है, मेरा प्रेजेंटेशन में तो है, लेकिन आप लिखेंगे तो 61401. Yes, sir. Okay, sir. This is right. And I will give you this information tomorrow itself. Okay, sir. Yeah. Thank you, sir. And there is one more question from Ravindra Kamble. Which is the best place to invest right now in COVID times? Shares, housing, mutual funds, gold, or anything which you suggest? Okay. It's a very good question. All these assets you named now. I will tell you my frank view. In the recent past, आपने देखा कि महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने स्टैम्प ड्यूटी का रेट कम कर दिया। आप सुन रहे हो ना? मतलब he is on the line और Mr. रविंद्र कामले। हाँ मैडम, सुन रहा हूँ मैं। Yes. रविंद्र जी, आपको चाहिए तो आप अन्य Yes sir. हाँ जी। तो गवर्नमेंट ने स्टैम्प ड्यूटी का रेट कर लिया, तो इसका एक अपने को खुशी है घर लेने वालों को, लेकिन आप अंदर की बात अगर सोचो तो गवर्नमेंट ने ऐसा क्यों किया? क्योंकि बिल्डर लोगों के पास अनसोल्ड प्रॉपर्टी या इन्वेंटरी इतनी बड़ी है कि उनसे उनको छुटा मतलब ये करना है, छोड़ना है, मतलब बेचना है फटाफट, और वो इन्वेंटरी का हमने कोशिश किया फाइंड आउट करने का, तो यू कैन से दैट मार्केट में 100 घर अगर बने हैं, मतलब बिल्डरों के पास 100 घर है, तो 100 में से 60-70% उनका बिकाई नहीं है, उनको बेचना है, और वो लॉबी ने बहुत प्रेशराइज किया गवर्नमेंट को कि आप कुछ भी करके गवर्नमेंट का ऐसा कुछ रूल लेके आओ कि जिसमें लोगों को सुविधा मिले, वो घर ले सके वगैरह वगैरह। दूसरी बात यह है कि घर के प्राइसेस थोड़े से, मतलब थोड़े से नहीं बोलता हूं, बहुत ही ऊपर गए थे, कि जो कॉमन मैन को घर लेने के लिए बहुत मुसीबत होता था, इतने प्राइसेस अनअफोर्डेबल, ऐसे सिचुएशन में हम 2 साल पहले थे। 1.5-2 साल में व्यू चेंज हो गया है, प्राइसेस कम होते जा रहे क्योंकि डिमांड नहीं है। मैं खाली बिल्डर लॉबी की बात नहीं कर रहा हूं, आप खुद बॉम्बे में किधर भी देखो, किसी भी कॉर्नर में कोई भी प्लॉट पड़ा है तो वहां बिल्डिंग बन रहा है, किसी का बिल्डिंग आधा पड़ा है, किसी का बिल्डिंग पूरा हुआ है, किसी का बिल्डिंग बिक नहीं रहा है, ऐसे सिचुएशन में मिलेंगे। तो ये सिचुएशन में हम घर लेने जाएंगे, इंक्वायरी भी करेंगे, तो आपको दिन में कम से कम 5 या 6 तो मैसेज आते ही होंगे, यहाँ पे हमारा शुरू हो गया है, यहाँ पे आ जाओ, GST नहीं भरना है आपको, स्टैम्प ड्यूटी माफ होगा, ये होगा, वो होगा, इसका क्लियर मीनिंग है दिस इज अ बायर्स मार्केट। तो आपको इन्वेस्टमेंट के लिए अगर घर लेना है, तो हमारा व्यू यह है
कि दैट इज नॉट अ राइट एसेट. ऑफकोर्स ये हमारा व्यू है, तो आप अच्छी तरीके से सोच लो. मेरा व्यू ऐसा बनने का और एक रीजन है कि वो रीजन में जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने डिसाइड कर लिया था कि 2022 में हम बिलो पॉवर्टी लाइन लोग जितने हैं उनको घर दे देंगे, उसमें बहुत सारे घर बहुत सारे स्टेट्स में ऑलरेडी दे भी चुके हैं, लेकिन ये सारी प्रोसीजरल बाकी पूरा हो जाएगा ये 2 साल में. तो जो घर बेचने के लिए रेडी है उसमें समझो कम प्राइस वाले भी घर हैं, तो भी उसमें से बिलो पॉवर्टी लाइन वाला जो कैटेगरी है वो तो निकल गया. जो HNI बहुत रिच लोग है उनके पास अभी खुद अभी देखो तो 6-6, 7-7 घर पड़े हैं, तो वो नया घर लेने का कोशिश नहीं करेंगे क्योंकि उनको मालूम है उन्होंने इन्वेस्टमेंट के लिए लिया था और वो अभी बिक नहीं रहे उनका, तो वो लोग है नहीं उसमें. सो HNI क्लास गया, बाद में गरीब लोग चले गए, तो रह गए खाली मिडिल क्लास एंड हायर मिडिल क्लास. तो इसमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि घर लेने की कोशिश कर रहे हैं जिनको जेन्युइनली घर नहीं है रहने के लिए, तो वो लोग भी ऐसे सोच रहे हैं कि यार घर तो प्राइसेस तो कम हो रहे हैं तो अगले साल लेते हैं तो 1 साल हम रेंटल रहते हैं. क्योंकि आप इमेजिन करो एक घर का 1.5 करोड़ 2 करोड़ जो भी प्राइस आप डिसाइड कर लो तो उसके ऊपर 6% भी इंटरेस्ट कैलकुलेट कर लो तो करीबन 11,20,000 रुपए इंटरेस्ट होगा. 11,20,000 मतलब 12 लाख समझ लो, तो 1 लाख रुपए रेंटल अपने को किधर देना पड़ता है. 50,000 का भी देगा रेंटल तो भी अच्छा खासा घर आएगा चेंबूर में. तो इतना बड़ा अमाउंट डालने का कोशिश वो लोग भी नहीं कर रहे. वो लोग सोच रहे हैं कि ले लू क्या नहीं ले लू, और प्राइसेस कम होगा कब ज्यादा होगा. अभी मैं बोलता हूं एक कैलकुलेटेड कॉल लेना चाहिए जो इन्वेस्टमेंट का इंटरेस्टेड है उसमें. ये ऊपर प्राइसेस कितनी जा सकती है समझो, हमारा हम बोल रहे हैं हमारा कॉल गलत गया तो यहां से 5 या 10% ऊपर जा सकती है. नीचे आने की संभावना कितनी है, 19-20% भी आ सकता है, 30% भी आ सकता है. अगर समझो किसी को बेचना ही है तो वो तो किसी भी भाव में बेचेगा, और एक बार बाजू वाले ने बेचा तो दूसरा भी बेच देगा. बट रविंद्र जी ये अपना पर्सनल व्यू है, हम लोग कंसल्टेंट की वजह से हम लोग सारी स्टडी रखने का कोशिश करते हैं, और हमारा एक विजन है कि रियल इस्टेट इज नॉट गुड फॉर इन्वेस्टमेंट पर्पस. रहने के लिए तो क्या अपना जितना अच्छा घर मिले तो वहां पे ले लो, अपनी ताकत है तो ले लो, क्योंकि हमको प्राइस बढ़ने के बाद बेचना नहीं है, नीचे आने के बाद और लेना नहीं है. तो ये ध्यान में रखो और वो हिसाब से अपना व्यू रखो. गोल्ड का मैंने बोला आपको, गोल्ड का प्राइसेस क्यों बढ़ते हैं, जब भी अनसिक्योरिटी पैदा होती है मतलब एक ऐसा आपातकाल पैदा होता है कि जैसा अभी हुआ कोरोना का ग्लोबल पूरा अनसिक्योरिटी हुआ मतलब इनसिक्योर्ड एटमॉस्फेयर, तो वो टाइम में सिर्फ एक एसेट चलता है दैट इज गोल्ड. इंटरनेशनल वॉर होने लगा कुछ भी होने लगा तो सब लोगों को गोल्ड चाहिए होता है, एंड वो टाइम में सब लोग इक्विटी बेचता है, म्यूचुअल फंड बेचता है, सब ये बेचता है. वो टाइम में मार्केट क्रैश रहता है लेकिन लोग फिर भी वही बेचता है. लोगों को बाहर आना होता है, लोगों को लगता है अब दुनिया खत्म हो गई तो हमको ये म्यूचुअल फंड से बाहर आना है. मैंने 100 रुपए डाला था आज 60 ही रुपए दिख रहा है, भाई 60 तो 60 मेरे को दे मेरे को बाहर आने का. एक्चुअली ये गलत है. अपना व्यू अगर लॉन्ग टर्म है तो दैट इज द टाइम यू शुड इन्वेस्ट इन म्यूचुअल फंड और इक्विटी एंड होल्ड द हैंड्स ऑफ यूर जेन्युइन कंसल्टेंट. जो भी है वो आपको समझाएगा, वो आप सुनो उसके बाद, क्योंकि उसने उसमें कई बारी से देखी हुई है. तो इसको तो इसके लिए गोल्ड को तो मैं पोर्टफोलियो में जगह हमारे हिसाब से कितना है 5 या 10%, वो भी किसके लिए, एक एसेट एलोकेशन सब पूरा होना है इसके लिए. इन्वेस्टमेंट के लिए नो गोल्ड एंड नो रियल इस्टेट एट दिस मोमेंट. तीसरा आपने देखा मार्केट के इंटरेस्ट रेट्स वगैरह सब कम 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 होते जा रहे हैं, तो आप कहाँ लगाओगे पैसा, अपने को 3-4% रेट मिलने से क्या होगा. तो इसके लिए एक ही एसेट बचता है म्यूचुअल फंड. अभी म्यूचुअल फंड में अपने को डर लगता है कि उसमें यार मार्केट ऊपर गया नीचे गया, आप कंसल्टेंट को बोलो मेरे को रिस्क नहीं लेने का,
लेकिन फिर भी मेरे को 8% रिटर्न बना के दे दो, वो बना के देगा आपको, क्योंकि वो थोड़ा सा म्हणजे आपण मराठीत म्हणतो ना फोडणी, तर त्या फोडणीसारखं थोडं इक्विटी देईल तुम्हाला, आणि त्याच्यामुळे तुमचं काय होईल, इक्विटीला थोडासा स्कोप मिळाल्यामुळं तुमचे डेट मधून मिळणारे रिटर्न 6-5% जे असतील त्याच्यामध्ये हे 2-3% ऍड होतील आणि त्यात तुम्हाला मिळतील. पण तरी सुद्धा म्युच्युअल फंड मध्ये गेला तर म्युच्युअल फंड मध्ये सुद्धा तुम्हाला दरवर्षी ग्रोथ होईल असं नसतं, कधीतरी ग्रोथ होईल, कधीतरी वर जाईल, कधीतरी खाली येईल, कधीतरी वर जाईल. पण दर वेळेला जर तुम्ही बघितलं तर खाली येण्याची पोझिशन आहे ती मागच्या वेळेला किती खाली गेला होता त्याच्यापेक्षा वर असते. म्हणजे याचा अर्थ लॉंग टर्मला इंडियामध्ये म्हणजे ग्रोथच बघायला मिळणार आहे. लोक पॅनिक होतात, भीती वाटते, म्हणून कधी कधी मार्केट खाली जातं. पण जेव्हा जेव्हा मार्केट खाली गेलंय त्या त्यावेळेला त्यांनी मी आजच्या ह्या प्रेझेंटेशन मध्ये दिलेले आहेत ते चार्ट तुमच्याकडे राहतील, तुम्ही नीट स्टडी करा. काय आढळलं तर मला विचारा, मी तुम्हाला परत सांगेन. मी त्यासाठी कसलाही तुम्हाला चार्ज नाही करणार आहे, माझ्याकडे तुम्ही पैसे गुंतवले पाहिजेत असंही नाहीये. तर जे काय आमचं आरसीएफशी माझं रिलेशन आहे पर्सनल, माझे कोणी फ्रेंड आहे तिथं, त्या ह्याच्यामध्ये मी आपुल म्हणजे एकदम आपुलकीनं तुम्हाला हे सगळं सांगतोय, म्हणजे कुठलं क्लेम नाही, काय नाही काय नाही. ठीक आहे रवींद्रजी, हॅलो. Sir, anything you would like to add or wanted to share me? Before we wrap up? Yes, sir. नहीं. Anything left or कभी भी बुलाइए. Yes, sir. कभी भी बुलाए, मैं हूँ. That's very nice of you. Thank you so much. Yeah. Okay. Yes. Thank you. Thank you so much, sir, for taking your time out and sharing your financial expertise not only once but twice. With our RCF employees on a complimentary gestures, we are really appreciate that. And I'm very happy to be with you. Looking forward. Sure. Yes, sir. We are looking forward your positive help towards RCF. Thank you so much. For any one of RCF. Yes, yes. You have already shared your contact details, and yes. And I would like to thanks everyone. All the participants for attending this seminar. I hope all the tips and tricks shared by Mr. Shah sir would definitely help all of us in growing our money and keeping our financial management properly. So thank you so much once again everyone, and hope to see you again next time. Thank you so much. Bye bye. Yes sir.